अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़ीशान अहमद और आप देख रहे हैं शानू के संग व्लॉग्स। तो भाई सीन कुछ ऐसा है कि मैंने आपको अपनी लाइव सेशन में बताया था कि मैं एक ट्राइपॉड लेकर आया हूं जो कि इस वक्त मैं यूज़ कर रहा हूं। तो भाई वो ट्राइपॉड ये है किंग का ट्राइपॉड, ठीक है। और आपको मैं दिखा सकूं, ये मेड इन ताइवान है, ठीक है। ये मैंने लिया है और आप पहले इसको नेट पे सर्च कीजिए तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कितने का है। नेट पर ये तकरीबन आपको 12,000 रुपये का मिलेगा, मगर आपके भाई ने भाई इसको बहुत सस्ता लिया है। तो वो मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से लिया है मैंने इसको लिया है 800 रुपये का, ठीक है। और मैं आपको बताऊंगा कि मैंने कहाँ से लिया है, मगर पहले आप ये चेक करें कि मतलब इसकी क्वालिटी किस तरीके की है, ठीक है। आपको अगर आवाज़ आ सके तो मैं सुनाता हूँ इसकी आवाज़। ये स्टील है सारा, ये बहुत पायदार है और स्टील है, ठीक है। ये हर चीज़ इसकी ना काफ़ी पायदार है। अब मेड इन ताइवान है तो आपको अंदाज़ा होगा, ठीक है। बाकी ये है कि भाई 800 रुपये में आपका भाई लूट कर आ गया है, ठीक। और इसका साइज़ यानी कि आपको हैंडी के लिए यूज़ करना है तो तब भी इसका साइज़ बहुत बहुत अच्छा है, ठीक है। बहुत इजी है और मेरे हिसाब से 250 ग्राम का इसका कोई वज़न होगा, ठीक है। बहुत पायदार है। हम लोग जो ऑनलाइन मंगवाते हैं उन सब चीज़ों से ये बहुत अच्छा है। ये देखें, ये इस तरीके से खुलता है। अभी 1 मिनट रुकिए, मैं इसको खोल दूं पहले, क्योंकि मेरे पास दूसरा ट्राइपॉड है नहीं जिस पे मैं अपने मोबाइल को स्टैंड करके आपको मतलब दिखा सकता। इसकी तकरीबन हाइट इसकी 3.5 फीट है। ये आप देख रहे हैं इस तरीके से इस पे ना रिंग बने हुए, ये इसको रोकने के लिए। मतलब कि हम जो ऑनलाइन मंगवाते हैं ना, ठीक है, उसमें हमें काफ़ी प्रॉब्लम होती है। 1 मिनट ज़रा मैं इसकी लाइट बंद कर दूं फिर आपको दिखाऊं। ये देखें, ये इसके रिंग लगे हुए हैं तो ये इसको होल्ड करते हैं। सारा स्टील है, इस सब का सब स्टील है, समझ रहे। इसकी हाइट तकरीबन 3.5 फीट है। ईज़िली यूज़ हो सकता है, इजी है बहुत, यानी कि आप कैरी आराम से कर सकते हैं इसको। तो भाई जिस भाई ने इसका एड्रेस मुझसे लेना है कि मैं ये कहाँ से लेकर आया हूँ, तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी से बताएं ताकि मैं आपको अगली वीडियो में आपके साथ वो शेयर कर सकूँ कि मैं लेकर कहाँ से आया हूँ, ठीक है। और 800 रुपये का लिया है। ऑनलाइन अगर आप इसको परचेज़ करोगे तो भाई ये आपको तकरीबन मिलेगा 12,500 रुपये का। और उसके बाद आपको इसकी डिलीवरी भी देनी है। तो खैर, ये मूवेबल है पूरा, यानी कि मूव हो जाता है ये ऊपर से, तो आपको सबको पता ही होगा, ठीक है। और यहाँ से आप इसको इस तरीके से खोलेंगे तो ये हर तरीके से मूव हो सकता है। देख रहे हैं आप, जहाँ आप इसको सेट करें वहाँ ये सेट हो जाएगा। तो भाई मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा ताकि मैं आपको बता सकूं कि मैंने कहाँ से लिया है। मैं लूट कर आ गया हूँ, मैं आपको एड्रेस दे दूँगा, आप वहाँ से जाएं और लूट कर लेकर आ जाएं, ठीक है। बाकी अभी अपने भाई को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले ब्लॉग में दोबारा हाजिर होंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।